हेलो, अस्सलाम वालेकुम व्यूज़। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपकी खिदमत में एक नया वीडियो लेके आए हैं। उम्मीद है कि हमारी इस वीडियो से आपको कुछ फ़ायदा हासिल होगा। हमारे पास एक मशीन है 960H कैटरपिलर की व्हील लोडर। और आज जिस काम पे मुझे वीडियो बनाने का मौका मिला है वो इसका जो है लेफ़्ट सिलेंडर जो है, इसका हाइड्रोलिक लेफ़्ट सिलेंडर, वो हमने रिमूव किया है। और आप देख सकते हैं कि ये हाइड्रोलिक लेफ़्ट सिलेंडर मैंने रिमूव किया है इसका। और इसकी जो रिपेयरिंग किट है इसकी सील की, वो जो है इसमें इंस्टॉल करनी है। तो ये तकरीबन हर एक मैकेनिक हज़रात को इसके बारे में नॉलेज होता है कि इसकी सीलें कैसे इंस्टॉल की जाती हैं और क्या क्या तरीक़ाकार है। और इसकी इंस्ट्रक्शंस भी यही है कि अगर आप इसको रिमूव कर रहे हैं तो कैसे इसकी बाकट जो है वो आप टेल्ट करके नीचे रखें। और जब बाकट नीचे टेल्ट हो जाए तो दूसरे सिलेंडर के नीचे आप कोई सपोर्ट वगैरह लगा ले, जैसे मैंने ये लकड़ की जो है कुछ सपोर्ट लगाई हैं इसके नीचे सेफ्टी के लिए। तो उसके बाद ये चीज़ें रिमूव करनी है। और मेरा जो मेन मकसद है इसको जो वीडियो बनाने का जो मेन मकसद था वो ये है कि इसके अंदर जो सील पार्ट्स नंबर हैं वो जो है वो अपने व्यूज़ के साथ में शेयर करना चाहता हूँ कि इसके पार्ट्स नंबर क्या हैं। और जो इस कैट के ऊपर जो है लिखे हुए हैं वो मैं जो है वो 1 बाई 1 वो मैं शेयर करता हूँ। और उससे पहले जो है ये इसका जो है रॉड है इसका सिलेंडर का। और इसके आगे जो चिकनाट आ रहा है लॉक नट जो है वो बहुत हार्ड रहता है, मगर समटाइम्स जो है वो अगर उसके थर्ड बीच से जो है वो थोड़े से भी जैम रहे तो वो थ्रेड जो है वो उसके लाभ हो जाते हैं। हालांकि मैंने बहुत सारे जो है कैटरपिलर में जो है जितने भी व्हील लोडर थे स्पेशल 966H मॉडल में, तो उनके रिमूव किए हैं। तो उनके आगे से ही यहाँ पे जो है वो प्रेस दी होती है, जनरली जो है उस पर प्रेस दी होती है, तो रिमूव करना थोड़ा सा हार्ड रहता है। तो ये इजीली इस तरीके से रिमूव हो गया। ये पीछे हमारे एक 980 जो है H मॉडल जो है वो व्हील लोडर है, उसके साथ जो है वो नीचे फंसा के हमने इसको खोला है। तो व्यूज़ चलते हैं अपने इस वीडियो की जानब। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो मैं सीलों के जितने भी इसके जो पार्ट्स नंबर हैं वो मैं शेयर करता हूँ। और उसके बाद इंस्टॉलेशन का तरीक़ाकार तो तकरीबन सबको मालूम होता है। तो ये कुछ पुरानी सीलें जो है इसके बीच से मैंने निकाली हैं। ये पिस्टन के ऊपर जो ये सीलें आ रही हैं और जो कप के अंदर आ रही हैं, तो मैं ये अपने व्यूज़ के साथ जो है वो ये शेयर करना ज़रूरी समझता हूँ। एक लोकल कंपनी की जो है ये सीलें हैं हमारे पास। और कैटरपिलर के जो इसका जो अपना जो पार्ट्स नंबर हैं वो सेम इसी तरह हैं, मगर इसकी क्वालिटी जो है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। ये मैं क्लोज करके ऊपर बताऊंगा, इसके ऊपर क्लोज शायद इसके ऊपर लिखा हुआ है, मगर मैं 1 बाई 1 जो है ये आपके साथ जो है इसकी पार्ट्स नंबर जो है शेयर करता हूँ। तो व्यूज़ फर्स्ट ऑफ ऑल चलते हैं। सील एज बफर जो है इसका पार्ट्स नंबर है 3119316। और नंबर 2 पे आते हैं जो कि पिस्टन की जो मेन सील है, इसका सील का पार्ट्स नंबर है 801788। ये पूरा है सील पिस्टन जो है। और इसके बाद ये एक जो रिंग आता है जो कि उस कप के वायर आता है जो कि सिलेंडर की लीकेज के होता है 6V5657 जो है इसका पार्ट्स नंबर है। और ये जो है ये सील वेपर जो है जो वायर डस्ट के लिए इस्तेमाल होती है 3119318 इसका पार्ट्स नंबर है। और एक दूसरी सील है यू कप सील जो है इसके मेन हाइड्रोलिक जो है वो उसकी लीकेज को रोकने के लिए इसका किरदार अदा होता है, जो कि उसका किरदार अदा करती है 3119317 इसका पार्ट्स नंबर है। और एक जो है ये बैकअप रिंग है इसके पीछे जो कि यहाँ पे आ रहा है बैकअप रिंग, जो कि ये जो इसका कप होता है उसका। और इसका पार्ट्स नंबर है 1627209। और ये वियर रिंग जो है ये पिस्टन का जो है ये वियर रिंग है। और इस वियर रिंग का पार्ट्स नंबर मैं बताता हूँ। इस वियर रिंग का ये छोटा वियर रिंग जो कि कप के अंदर आ रहा है इसका पार्ट्स नंबर है 1324907। और यहाँ पे आएगा वियर रिंग सील वेपर बैकअप और रिंग वेयर।
इसका पार्ट्स नंबर है 13132-4907। और उम्मीद है कि हमारी इस जो वीडियो है इससे आपको कुछ फ़ायदा हासिल होगा। स्पेशली जो इसकी सील्स होती हैं और इसका जो पार्ट्स नंबर हैं वो अवेलेबल होते हैं आम मार्केट में, अगर आप बाहर से कहीं परचेज़ करवाना चाहते हैं, क्योंकि ये लोकल है, ये लोकल प्रोडक्ट है CTP का। और जो कि इसके ओरिजिनल कैटरपिलर के हैं वो उसमें भी पार्ट्स नंबर यही आते हैं सेम। अपनी जो हमारे पास जो है इसकी पार्ट्स मैनुअल बुक हैं उन पे जो पार्ट्स नंबर है वो सेम यही आते हैं। तो ये टोटल जो है 9 आइटम्स हो के आपके, अगर आप रिपेयर कर रहे हैं, इसकी किट जो है इंस्टॉलेशन कर रहे हैं, तो ये 9 सिलें होगी। जैसा कि एक रिंग और ये एक बैकअप रिंग यहाँ पे आ गया, और एक अंदर वेयर रिंग आ गया, एक जो है इसका सील एज बुफर आ गई, और दूसरा सील यू कप आ गई, और सील वेपर आ गई बाहर पे, और यहाँ पे एक पिस्टन वेयर रिंग आता है, और इसके बाद में ये जो एक मेन सील है इसकी वो आती है। तो उम्मीद है कि हमारी इस वीडियो से कुछ फ़ायदा हासिल होगा। और बाकी खोलने का और इंस्टॉल करने का तरीका जो है वो तकरीबन हर एक मैकेनिक को इसके बारे में मालूमात होती है। और मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। ओके, फ़ी अमानिल्लाह।